কলকাতা শহরে আবার অবন মানবিকতা আর এই অবন মানবিকতার পরিচয় দিল সমাজের বিভিন্ন স্তরের মানুষ মেচুয়ার ফলমন্ডি দীর্ঘদিন ধরে কাজ করছে কর্মচারী মুক্তার কিন্তু মান্ডিতে নেই কোনো শৌচালয়ের ব্যবস্থা হাজার হাজার কর্মচারী কাজ করে এই মান্ডিতে কয়েকজন কর্মচারী আবার রাতের বেলা তো এখানে থেকে যায় রাতে বাধ্য হয়ে এক কর্মচারী মুক্তার বাথরুম করতে গিয়েছিল পাশের এক বিল্ডিংয়ে কিন্তু তাকে চোর সন্দেহ করে বেধরক মারধর করা হয় শুধু তাই নয় এই কোম্পানির বিল্ডিংয়ে সারা রাত রেখে দেওয়া হয় তাকে সকাল হলেই তাকে অফিস থেকে তুলে বাইরে ফেলে দেওয়া হয় রাস্তার ওপরে মেচুয়ার ফলমন্ডির সেক্রেটারি মিস্টার পারভেজকে খবর না দিলেও স্থানীয় লোকজন জোড়াসাঁকো থানার পুলিশকে জানায় থানা থেকে প্রশাসন এসে মুক্তারকে তুলে নিয়ে মেডিকেল কলেজে ভর্তি করা হয় বর্তমানে তার অবস্থা আশঙ্কাজনক জোড়াশো থানা তিনশো ষাট এবং চৌত্রিশের ধারাতে কেস শুরু করেছে প্রশাসন অফিসে থাকা সিসিটিভি খতিয়ে দেখতে গিয়ে ইতিমধ্যে সিসিটিভির ফুটেজকে ডিলিট করে দিয়েছে যার ফলে এই ঘটনার তৈরি হয়েছে আরও চাঞ্চল্য পুলিশ আশেপাশ থেকে ইতিমধ্যে চার পাঁচজনকে গ্রেপ্তার করেছে ठीक है हमारे एम एस डी भाई है ठीक है मंडी के सेक्रेटरी है वहाँ पे हमारा एक स्टाफ है जो तो कई दिनों से मैंने दसों सालों से सा हमारे पास काम करता है ठीक है वो वहाँ पे उनके ऑफिस के पास बाथरूम करने के लिए गया था बाथरूम करने के रात को दस बजे गया वहाँ पे उसके कुछ गुंडों, उनके कुछ स्टाफ मिल के काफ़ी पिए ड्रिंक किए हुए थे वो एक कमज़ोर लड़का पैंतीस साल का लड़का उसका नाम मोहम्मद मुख्तार है वो हवड़ा के रहने वाला टिकिया पड़ा उर्फ कल्लू है नाम उसका उस बेचारे को उन लोगों ने लोहा से रड से लकड़ियों से बहुत मारा एक हाथ का दो हड्डी तो गया ठीक है हाथ पैर मुंह हाथ सब फट गया पूरा खून से लहू दुवान हो गया उसके बावजूद एक दो बजे रात तक मारने के बाद उसको जो है वहाँ पे कोल्ड स्टोर है परवेश भाई का उस कोल्ड स्टोर में उसको रख दिया रात भर कोल्ड स्टोर में रखा वहाँ पे रखने के बाद सुबह आठ बजे वहाँ से उसको बाहर फेंक दिया निकाल के उन्हीं के लोगों ने बाहर फेंकने के बाद वो इंसान सुबह से पड़ा हुआ था वहाँ पर शाम सात बजे हम लोग को इन्फॉर्म होता है कि वो लड़का आप लोगों का नाम ले रहा है एम का नाम ले रहा है तो हम लोग वहाँ पे गए उसको देखा उसका कंडीशन इस तरह का बे भयानक कंडीशन था तो हम लोग संग प्रशासन को फोन किया सा सागुर थाना में है? उनको बुलाया क्योंकि हम लोग उसको हाथ नहीं दे सकते थे जिस कंडीशन में था अगर वो मर जाता तो उनको बुलाने के बाद पूरा प्रशासन उठ के आया बड़ा बाबू आए छोटा बाबू आए एडिशनल ओ सी आए प्राइम ऑफिसर आए जितने भी थाना के ऑफिसर थे सारा ऑफिसर आए आने के बाद संग संग उनको एक्शन लिया संग संग उसको मेडिकल लेके गए मेडिकल में एडमिट करवाया उनका ट्रीटमेंट करवाया ठीक है और कोल्ड स्टोर में पूरा सर्च किया करोल स्टेर से वहाँ पे लकड़ी बरामद हुआ लकड़ी में खून लगा हुआ था कार्टून में खून लगा हुआ था पूरा उसके अंदर में लगा हुआ था उसके दुकान में बाईस कैमरा था परवेज भाई का उस बाईस कैमरा को जब क्राइम ऑफिसर बोले कि हमको उसको चेक करना है कि आपका क्राइम ये स्टोर में कैमरा ऑन है बोले हाँ हमारा ऑन है कैमरा ठीक है तो वहाँ गए उसके बाद जो है वो कैमरा को डिलीट कर क्योंकि बड़ा बाबू बोल दिया कि दोनों कैमरा में आएगा हम सबको अरेस्ट करेंगे ठीक है उसके बाद वो कैमरा को ब्लैंक कर ठीक है ब्लैंक करने के बाद वहां से मामला को फिर वो एक उसके जो ग्राउंड के मालिक थे उसको अरेस्ट किया जो उसके हाथ में चाबी था उसको अरेस्ट किया फिर पाँच लोग को आ आज ये परन्तु संगे रखून चौबीस घंटा इंडिया टीवी देखते थकुल सब जिला सब खबर सवार आगे चौबीस घंटे इंडिया टीवी पर्दा नमस्कार